5 बच्चे करते हैं, 5 बच्चों के फोटो खींचो। फिर दिखाएंगे कि 5 बच्चे हैं। इधर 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 तुम दोनों इस पर खड़े हो जाओ, पीछे पीछे खड़े हो जाओ ना, खड़ी हो जाओ। फोटो को ऐसे करके करो, एक सेकंड। वीडियो बना रहे हो? हाँ वीडियो बना रही हूँ। या मंदिर देखा या लाइट देखे। वाह